बाकी 3 लोग कहाँ गुंजे चरने गए हैं? 4 आ रहे तुम्हारे। वाह भाई 1v4। This is a simulation चालू हो game गया set in तुम्हारा a अटका हुआ virtual अभी तक। world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Team match, let's go. कोई बंदा Reloading! First point for the red अबे team! यार तुम्हारा सारे 20 से निकाले। Kill! Cover me! अरे भाई कालुआ भाई Okay. कौन से भाई? ये साला कलुआ भाई मार रहा बहुत Reloading! Enemy down! मैंने इसका जगह कैंप वाला Nice जगह ना shot! इसका हटा दिया। Cover me! Reloading! Expired! उड़ते उड़ते जाओ घर। बंदे ना आ गए। मैं तो बम फेंक रहा हूँ। चलो तुम्हारी है तो मन अब यार एक बात बताओ ये हैं लोग कितने दो ही बचे हैं। Okay. Cover me! पिस्टल से मारो पिस्टल से। अरे शुभम Okay. अब तुमने बोल दिया भैया पिस्टल से मारने को। Enemy down! Reloading! बारह बारह दो दिन बारह Expired! पिस्टल मार गए Clear! Cover me! फोन नहीं चलाने का। मैं तो पिस्टल से मारा वो भी भग गए दोनों भग गए मतलब अच्छा अपने टीम के हैं। मेरे साथ के। Nice shot! मैं तू ना मारा? एक बेटा हुआ था ये। Reloading! मैं कहाँ गए दोनों? Killing spree for the blue team! Cover me! Reloading! साला पिस्टल से मार रहे हैं फिर भी भागने नहीं पा रहे हैं। अबे यार ये लोग तो डरपोक हैं। तो बाहर ही निकल रहे हैं यार ये। अबे भाई इतना टाइम एक तो अंदर पड़ा है। The blue team is in the lead. Cover me! एमो उठा मैं तो रहे हैं। लेडी से थोड़ी डैमेज है। आया
तो गोली ही खत्म हो गई। मेरे तरफ पड़ी। Enemy down! उठा ले उठा। अबे भाई इतना डैमेज। Half of the कौन match देता is है तुझे over, इतना and the डैमेज? blue team is in the lead. मेरे तरफ है एक। एक मेरे तरफ Target down! दे गया मेरे को यार। मैं क्या करे गुरु। डैमेज है वो। मेरा नेट ही ऐसा चल रहा है। बीच में ले किधर है? Marked a location. Marked a location. Marked a location. कैसे मार देगा? इधर है यार। एक उधर से एक इधर से। कहीं साउंड आ रहा है बीच में। रिलोड पे लग गया। अबे भाई दोनों एक साथ कैंपिंग करने लगे। यहीं पे है एक। Dead! अगर मैं नहीं लेटता ना भाई तो ये मार देता। Cover me! मैं कहाँ से मारा? पूरी हीरो मेरे लाइफ में अंधेरा छा गया। उधर ही हैं दोनों। मैं भाई इतना लैग चल रहा है। Expired! अबे एमो इनकी बहुत कम मिलती है। Marked a location. जब मैं रिलोडिंग करता हूँ ना तभी आता है ज़्यादा। Reloading! साला पूरी हील खा गया। दो जने यहीं पे कैम करके बैठे भाई। Cover me! Enemy down! एमो में 14 ही बची है। अरे खत्म है सालों को बम से मारने क्यों क्या? वैसे भी 1 मिनट है क्या बम बर्बाद करूं। अबे यार उसको मार दिया मैं खुद को फाड़ दिया। ये तो सारे बोट बेकार हैं। तो राइट वाले को मार नहीं आ रहा। Great! You're about to win! दूसरा आया। The red team doesn't have a lot of time left. Reloading! I got supplies. डाल ग्रोजा लिया है वाह। पिस्टल वर्सेस ग्रोजा। पिस्टल वर्सेस ग्रोजा। एक तो इसमें तो है जो सार्क नाम का आएगा वो। Cover me! भाई रोड में लग गई। Marked a location.
चांद मारा। ये यार उधर ही बैठा कोने में। एक बीच में। चल बेटा कैंपिंग करेगा यहाँ पे। गोली भी तो मुझसे। एक ये कोने पे खड़ा है, यहाँ पे। Marked a location. अरे भाई Blue team victory. कैसे भी हम जीतते थे। मजे ले लिए।